हमारे यहाँ मस्जिद की खूबसूरती मस्जिद की रोगन, इस चीज को समझा जाता है कि इसके रंग और रोगन आधा से आधा किए जाए आधा क्वालिटी की टाइल लगाई जाए आधा किस्म का कार्बेट बिछाया जाए पंखों का बंदोबस्त हो ए का बंदोबस्त हो सर्दियों के लिए हीटर का बंदोबस्त और और के इन्हीं चीजों को समझा जाता है जुलम यह है कि आज के दौर में अंदर मुकाबले में मस्जिदें बनाई जाती हैं फुरा महल्ले की मस्जिद इतनी शान है हमारी मस्जिद उससे पीछे क्यों है हमारी मस्जिद उसके मुकाबले में ज्यादा शान हो और मस्जिदें बनाने में, में मुकाबला किया जाता है हालांकि को मस्जिद आबाद करने में मुकाबला करना चाहिए था मस्जिद एक कच्ची मस्जिद कच्ची बनी हुई मस्जिद थी कोई नरम बनाए कार्बन बिछे हुए नहीं थे कंकड़ियां बिछी हुई थी जब बारिश होती तो मस्जिद नबी का छत टिपिकता और साहबा बनाते हम सजदा करते तो यहां कीचड़ के निशान पेशानी पे पड़े जाते हैं। लेकिन कच्ची मस्जिद थी कोई अशान नहीं थी किरदार क्या था मस्जिद नबी का कि आज पूरी दुनिया के अंदर जहां जहां इस्लाम का नाम दिया जाता है इस्लाम का दावा करते हैं इसके पीछे मस्जिद नबी का किरदार है मस्जिद नबी ने वो शख्सियतें तैयार की वो आला मकाम और मरतबे वाले आला किरदार वाले लोगों को तैयार किया जिन्होंने पूरी दुनिया के ऊपर सियासत भी की पूरी दुनिया तक मोहम्मद का दीन भी पहुंचाया

कोई बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीएं मौजूद नहीं है तालीम का अगर बंदोबस्त है तो वह एक ही है मस्जिद नबी के अंदर और फिर कितना आला तालीम का निजाम मस्जिद नबी ने उम्मत को दिया कि मस्जिद नबी से पढ़कर निकलने वाले लोग वो गली मोहल्ला तक महदूद नहीं रहे उनमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह जैसे जवीरों और ऐसे जनरल पैदा हुए जिन्हें सैफुल्ला का रकम मिला कि अल्लाह की तलवार और जिन्होंने अपने हुनर और अपने कुर से इस्लाम के लिए वो फूह हाँ समेटी कि आज भी इंसान हर बेमरी रसी अल्लाह के जुनत मंदाना आपकी उस जुर्त को बहादुरी को देखकर और सुनकर आशाषकर होता है कि इस के अंदर, कच्ची मस्जिद के अंदर बढ़ने वाले फारुक रजी अल्लाह लाख मर के बनते। और बाईस लाख मर पे इस्लाम की तालीमान का झंडा लेराते हैं उनकी तरबियत कहां से हुई थी वो मस्जिद नबी ही थी बिन रजी अल्लाह तोल साल के नौजवान

इसी हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजील जैसे रसूल से ये ये मेरी उम्मत के सबसे बड़े है। अब्दुल्ला रजी जैसे मुफसर है अब अबील मुफस्सर उम्मत को दिए हजरत अबारी रजील्लाजरत अब्दुल्ला बिनर रहा और हम आयशा सदीकाशी अल्लाह तह जैसी फकीर उम्मत को मस्जिद नबी ने दी कि जब भी माशरे को मसाइल में फतवे की जरूरत पेश आती तो हम आयशा अल्लाह जैसे तन की तरफ रुख करते और हम आयशा दिया तो तालीम तम का बेहतरीन निजाम जो उम्म को दिया वह मस्जिद नबी ने दिया